बचकुंडा। ओए माँ, ओए ललिता, आओ। अरे ये लड़का है कि लड़की? अरे हिजड़ा है कि हिजड़ी? खबीज के बच्चे, तुम्हारा एक एक बोटी काट करके मछली को खिला दूंगा कुत्ते। बताओ, तुम कहाँ आए हो? पता है तुम कहाँ है? अरे वर्ग आई गया करा यहाँ पता दुनिया पागल छे तो ज नाचे छी, यहाँ खाती नाचे छी। वर्ग आई गया करे अपमान करे छी, एकरा गोर लागे छी रात दिन। बताओ, क्या समाचार लेकर के आए हो? नहीं। अरे हिजड़ा का हाँ। इतना मारेंगे ना। अरे ए मास्टर बा, अरे सुनिए, सुनो, बोलो। आप इस दरबार की कौन होते हैं? इस दरबार का हम मंत्री है। तुम बोलो कौन हो और क्या काम से आए हो? जल्दी बताओ, लो तभी सर धर से अलग कर देगा। ए ओ, ऐठी के राजा मंत्री कभी देखा? कुर्सी बैठे वाला छिए कि लैदे वाला? खबीज का बच्चा, बेटिया चोट के जन्मल सब पागल भए गेलै। ए, सुनो, बोलो। इस राज का कौन होते हो तुम? हम इस राज का मंत्री है, खानसी मानसी राजा का मंत्री हूं मैं। सुनो, हाँ, जाओ महाराज को कहना क्या कोई अभ्यागत आया है आपसे मिलने के लिए, उससे बात करेंगे। पहले हमसे मुकाबला करो बचकुंडो। ओए माँ ललिता, जाओ। तुमसे अभी मैं छोड़ देता हूं, जाता हूं पहले महाराज के पास, खबर सुनाता हूं कि एक उल्लू का पट्टा इस दरबार में आकर के उल्टा पुल्टा बके जा रहा है। ये तो महाराज का हुक्म है कि मैं तुम्हें छोड़ रहा हूं मंभोर चंबा। ए, रुक जाओ। प्रचार करे वाला तू छिल्लो हमरा सा। बंभोर चंबा, मेरा महाराज सिंहासन पे आराम कर रहा है, सही से बोलना, नहीं तो। ओए माँ ललिता, एक चमेटा में का राजा आई सार कते चल जेते। बेहुदा, प्रणाम महाराज। खुश रहिए। कहिए कैसे आना हुआ? महाराज, हम और कोई देश का है और हाँ। इसी हो रास्ता हो करके हमारे महाराज और हम और हमारे सेना जा रहे थे। ये बताइए सबसे पहले ये जंगल किसका है? ये मेरा जंगल है, खुशियार जंगल मेरे ही राज में पड़ता है। क्या सर इस जंगल में कभी भी शिकार नहीं खेले हैं? मैं बार बार शिकार खेलते ही रहता हूँ। मेरे जंगल में शिकार नहीं है, इतना शिकार खेलता हूँ मैं। क्या बकते हैं आप? थॉमस महाराज,
होश में आइए, होश में। क्या बकते हो तुम? मैं होश में हूँ। मैं बेहोश हूँ अभी। जल्दी बोलो क्या बात है मेरे फुसियार जंगल में? और हम लोग जा रहे थे, हाँ, आपका शिकार गाली दे रहा था। कैसा इस राज का राजा है भौंसड़ी वाला, ये हमें शिकार नहीं खेल के ला जा रहा और हमको तुले खाया। एक बात तुम सुन लो, मेरे इस जंगल में इस तरह का कोई शिकार नहीं जो इस राजा को गाली दे। यदि ये बात सच नहीं हुआ, मैं तेरा गर्दन काट के अलग कर दूंगा। सच हो जाएगा तब क्या होगा? मैं सिर झुका लूंगा। आप जरा कह दीजिए हमसे नहीं होगा। इस जंगल को तो मैं एक सरहद के मिला देंगे 1 मिनट में। क्या बोलते हो? चल के जैसा देखो। तूने कहा है, यदि वैसा नहीं हुआ तो मैं तुझे आवाज काट डालूंगा। ठीक है, चलिए। अरे चलो बे, हेलो हेलो हेलो। चलो बे रे मंत्री रे। अरे राजा गलवान बाबू रे, राजा गलवा रे दूलारा। जल्दी चलो। चल मंत्री ताहू राजा गलबोन रे। चलो। अरे चलबा में चलबे रे मंत्री। दोस्त अरे कुशियारा जा गलबा रे बाबू रे। चलो जल्दी करो। अरे कुशियारा जा गलबा रे दूल्हा। चल दूल्हा रे कुशियार तेरे जा गलबे ना रे की। हेलो महाराज, एक मिनट सुनो पहले। है सीधा खड़ा हो जाओ। महाराज आयो, रुको रुको रुको। रुको ना, हमें कह दिया, पहले कह दिया ना, पहले कह। बोलो क्या कहना चाहता, बोलो। हम तो छोट मोट आदमी चाह के नौकर चाकर छी, हमरा मारबे तो आगे प्रतिष्ठा खराब भ जात। 75 ग्राम प्रतिष्ठा बचल लिया। ठीक है चलो। ठीक, चलो अरे महाराज यो। जल्दी से चला मेरे मंत्री ने फूसी। रे सुनो सुनो, कहाँ साज गाली देता है? को ध्यान से सुनो तो। रुको रुको, हमें सुने चाहिए। हाँ, आगा अब इनाम के दौर में आप हैं बिहारी सादा और बबलू सादा, उनका पुत्र आशीष कुमार। आप तीनों ने मिलकर 51 रुपया का पुरस्कार दिया है। हमारे पार्टी की ओर से लाख लाख धन्यवाद। नीरज जी, नीतीश जी, आप एक तो पर्ची दिए थे, एक और क्या नाम था उसमें? और आइए आप इनाम के दौर में रुपेश जी, नीरज जी।